हेलो एवरीवन, स्टडी विद अस में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम भारत में प्रथम पुरुष क्या क्या रहे हैं, कौन कौन रहा है, ये डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं एसएससी, रेलवे या फिर अदर किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की। तो बने रहे हमारे वीडियो के साथ। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट ये है कि स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे। पहले गवर्नर जनरल पूछ रहा आपसे, ठीक है, वो भी स्वतंत्र भारत के और वो भी भारतीय। तो आपका आंसर होगा सी राजगोपालाचार्य, या पूरा नाम चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य। लेकिन अगर आपको यहाँ पर भारतीय नहीं लगाया हुआ दिया होता, अगर आपसे पूछ लेता स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, तो आपका आंसर होता लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है, भारत के पहले भारतीय थल सेना के सेनापति कौन थे। तो उनका नाम था जनरल के एम करियप्पा। जनरल के एम करियप्पा। और आपसे पूछ सकता है कि भारत के पहले फील्ड मार्शल जनरल कौन थे। फील्ड मार्शल जनरल कौन थे, तो आपको याद रखना है SHFG मानिक शाह। मानिक शाह जो थे वो पहले फील्ड मार्शल जनरल थे। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे, तो आपको याद रखना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के पहले राष्ट्रपति रहे हैं। और अगर आपसे पूछे उपराष्ट्रपति कौन थे, तो आपको याद रखना है भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि भारत के दूसरे राष्ट्रपति भी बने थे। इन्हीं की याद में जो है 5 सितंबर को जो है टीचर डे मनाया जाता है, शिक्षक दिवस। नेक्स्ट है, भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे। तो आपको याद रखना है पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है वो भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। और अगर आपसे पूछ ले कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, उप प्रधानमंत्री अगर पूछ लेता है, तो आपको याद रखना है डॉक्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो हमारे भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे, ठीक है ना। सरदार पटेल, जिन्हें लौह पुरुष भी कहा जाता है। लौह पुरुष क्यों कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने आज़ादी के बाद जो रजवाड़े थे जो भारत से अलग होना चाहते थे, उन्हें भारत में मिलाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट है, पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे, तो गैर कांग्रेसी में यहाँ ये गलत है, अटल बिहारी वाजपेयी नहीं थे, ठीक है ना, वो थे मोरारजी देसाई। यहाँ नाम आना चाहिए था मोरारजी देसाई का। एनसीईआरटी में जो है मैं वही बता रहा हूँ आपको, ठीक है, मोरारजी देसाई, यहाँ गलत टाइप हो गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन थे पहले। तो नाम आपको याद रखना है वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग जो थे ये भारत के पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे। पहले अंतरिक्ष यात्री अगर आपसे पूछ ले भारत के, तो आपको याद रखना है नाम राकेश शर्मा। राकेश शर्मा। नेक्स्ट है, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाले तैराक कौन थे भारत के, तो उनका नाम था महिर सेन। महिर सेन। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार विजेता भारत के पहले कौन थे, तो आपको याद रखना है नाम रविंद्रनाथ टैगोर जो थे, इन्हें पहला जो है नोबेल पुरस्कार मिला था भारत में, ये भारत के थे। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे पहले, तो रमेश नहीं होगा, यहाँ व्योमेश होगा। व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, जब पहली बार अधिवेशन हुआ था बॉम्बे में। और अगर आपसे पूछ ले कि जो कांग्रेस पार्टी है, पहले तो एक संगठन था जो बना कब था, तो 1885 में बना था। ये A.O. ह्यूम्स द्वारा बनाया गया था। A.O. ह्यूम्स द्वारा जो है इसको बनाया गया था। और अगर आपसे पूछता है पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के, तो आपको याद रखना बदरुद्दीन तैयबजी। और अगर आपसे पूछ लेता है कि पहले अंग्रेजी अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के, तो जॉर्ज यूले आपको नाम याद रखना है, ठीक है ना, जॉर्ज यूले। ओके, भारत में पहले लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो इनका नाम था GV मालवंकर, या कहें कि गणेश वासुदेव मालवंकर, इनका पूरा नाम है। ये लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। और लोकसभा में सीटें कितनी होती हैं,
दो सदन होते हैं, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ वीडियोज़ में। इसमें एक होती है लोकसभा और एक होती है राज्यसभा। लोकसभा जो होती है इसमें कुल सीटें हैं 545 और राज्यसभा जो है इसमें कुल सीटें होती हैं 250। और लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है उसे कहते हैं स्पीकर, ठीक है। और जो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है वो होता है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति, तो ये बातें भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है, मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे भारत के पहले? भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो वो थे सुकुमार सेन। तो मैं बता दूं, भारत में जो पहला चुनाव आयोग का गठन किया गया था वो कब किया गया था? तो 1950 में किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे सुकुमार सेन। और चुनाव आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है जिसका वर्णन हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में किया गया। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि चुनाव आयोग का वर्णन जो है वो किस अनुच्छेद में है, तो याद रखना आपको 324 अनुच्छेद में है। ओके, नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के भारतीय अध्यक्ष कौन थे? तो नाम आपको याद रखना है, न्यायमूर्ति डॉक्टर नागेंद्र सिंह जो हैं वो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष रह चुके हैं। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है आपको याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, नीदरलैंड में स्थित है। नीदरलैंड की राजधानी है हैग। हैग में जो है ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कुल जो जज होते हैं वो होते हैं 15। और कितने वर्ष के लिए होते हैं? तो 9 वर्ष के लिए चुने जाते हैं, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। ओके, नेक्स्ट है, भारत के पहले भारत रत्न से विभूषित विदेशी कौन है? यानी ऐसे कौन से विदेशी थे जिन्हें पहली बार भारत रत्न दिया गया था? तो नाम आपको याद रखना है, खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें एक और नाम से जाना जाता है, सीमांत गांधी। सीमांत गांधी के नाम से भी इन्हें जाना जाता है, ठीक है। आपको याद रखना है, खान अब्दुल गफ्फार खान ऐसे थे जिन्हें पहली बार भारत रत्न से विभूषित किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय अटलांटिक अभियान दल के नेता कौन थे पहले? तो याद रखना है, डॉक्टर सैयद जहूर कासिम इनका नाम था। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे पहले? तो वो थे एच.जे. कानिया, इन शॉर्ट और पूरा नाम था इनका हीरालाल जे कानिया। ये भारत के पहले सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट है, भारत रत्न से संबोधित यानी पहली बार भारत में भारत रत्न किसे दिया गया था? तो नाम आपको याद रखना है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति बने थे। और साथ ही साथ सी राजगोपालाचार्य को भी जो है ये दिया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। और एक तीसरे व्यक्ति थे जिनका नाम था डॉक्टर सी.वी. रामन जो हैं, इन तीनों को एक साथ भारत रत्न सम्मानित किया गया था। अगर आपसे पूछता है भारत रत्न पहली बार किसे दिया गया, ऑप्शन में ये तीनों नाम हैं, तो आपको ये सभी आंसर पर टिक करना होगा। नेक्स्ट है, मरण उपरांत भारत रत्न किसे पहली बार दिया गया था? तो वो थे लाल बहादुर शास्त्री। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे जिनका नारा था जय जवान जय किसान। इन्हीं के ही नेतृत्व में, इन्हीं के ही लीड में 1965 का भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था और जिसमें हम जीते भी थे। ओके, नेक्स्ट है, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकार कौन है? पहले पूछ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना, पहले पुरुष कौन थे? तो जयशंकर कुरूप मलयालम के लिए जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। जयशंकर कुरूप को पहली बार जो है भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट है, हृदय प्रत्यारोपण कर्ता सफल सर्जन कौन है जिन्होंने सबसे पहली बार हृदय का प्रतिरोपण किया था? तो उनका नाम है डॉक्टर पी वेणुगोपाल। नेक्स्ट है, सफल हृदय प्रत्यारोपण करने वाली प्रथम व्यक्ति देवीराम जो थे, इन्होंने सफल हृदय प्रत्यारोपण किया था भारत में पहली बार। देवीराम नाम आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा। नेक्स्ट है भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित हिंदी साहित्यकार की यहाँ बात की जा रही है, वो मलयालम था। अगर आपसे पूछता है भारत में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया, तो आपका आंसर होगा ये जयशंकर कुरूप। लेकिन अगर आपसे पूछता है हिंदी साहित्य में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया, तो आपका आंसर होना चाहिए सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत। कब दिया गया था? तो 1968 में। नेक्स्ट है विश्व बिलियर्ड्स खिताब विजेता भारत के कौन थे पहले? तो याद रखना है विल्सन जॉन। विल्सन जॉन, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, नेक्स्ट है ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन के भारतीय सदस्य पहले कौन थे? तो याद रखना वो प्रथम पुरुष थे दादा भाई नौरोजी, जो कि हाउस ऑफ कॉमन में सदस्य चुने गए थे। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस के अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो आपको नाम याद रखना है सर आशुतोष मुखर्जी जो है वो राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है माउंट एवरेस्ट पर 8 बार चढ़ने वाला प्रवक्ता कौन था? तो याद रखना है, तो वो पहले थे शेरपा अंगरीता। व्यास सम्मान से सम्मानित लेखक कौन है पहले जिन्हें व्यास सम्मान दिया गया? तो उनका नाम था रामविलास शर्मा। विश्व बैंक के भारतीय प्रबंधक निदेशक कौन थे? तो गौतम काजी। पद्म भूषण से सम्मानित खिलाड़ी पहले कौन से थे? तो केशी न्याडू। नेक्स्ट है लोकसभा हेतु निर्वाचित वैज्ञानिक क्वेश्चन ये कह रहा है कि लोकसभा हेतु निर्वाचित पहले वैज्ञानिक कौन थे? तो डॉक्टर मेघनाथ साहा थे ये। ओके, तो ये हैं डॉक्टर मेघनाथ शाह। नेक्स्ट है मूर्ति देवी पुरस्कार से सम्मानित पहले भारतीय पुरुष कौन से थे? तो उनका नाम था केसी नागराज राव। 1993 में उन्हें जो है सम्मानित किया गया था। ब्रिटेन के उच्चायुक्त कौन से थे पहले? तो उनका नाम था बी कृष्ण मैनन। ब्रिटेन संसद हेतु चुनाव लड़ने वाले भारतीय कौन थे? तो उनका नाम था लाल मोहन घोष। नेक्स्ट है ब्रिटिश कालीन उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बने भारतीय, तो वो थे राम प्रसाद राम। नेक्स्ट है वायसराय की कार्यकारिणी परिषद का भारतीय सदस्य पहले कौन था? पहला पूछ रहे हैं यहाँ पर, तो याद रखना सर एसपी सिन्हा। नेक्स्ट है वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो नाम याद रखना है आपको केसी न्योगी जो थे वो भारत में वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष रहे हैं। अमेरिकी कांग्रेस का भारतीय सदस्य कौन था? तो दिलीप सिंह। स्टेट क्रिकेट में हैट्रिक करने वाले गेंदबाज कौन थे? तो वो हैं हरभजन सिंह। टेस्ट क्रिकेट में तिहरा शतक जमाने वाले पहले बल्लेबाज कौन थे? वो थे वीरेंद्र सहवाग। वायुसेना में प्रथम मार्शल कौन थे? तो अर्जुन सिंह। ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक खेलों में बॉक्सिंग में कांस्य पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय विजेंद्र कुमार। भारतीय रत्न से सम्मानित प्रथम क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर। क्रिकेट टेस्ट चौथा वनडे में 100 शतक लगाने वाले पहले व्यक्ति सचिन तेंदुलकर। सो ये तो था हमारा वीडियो जिसमें मैंने बताया भारत में प्रथम पुरुष क्या क्या और कौन कौन रहे हैं, ठीक है ना। सो अब अगला जो वीडियो होगा उसमें बताऊंगा कि भारत में प्रथम महिलाएं क्या क्या रही हैं, ठीक है ना। जैसे पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, पहले महिला मुख्यमंत्री कौन थी, ठीक है ना। तो ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।